यदि कोई बहुत तेज आवाज आपके कान में प्रवेश करती है तो ध्वनि तरंगे वास्तव में आपके कान के पर्दे को चीर सकती हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि इन ध्वनि तरंगों का दबाव आपके कान के अंदर की हवा की तुलना में काफी अधिक होता है और जब ये दबाव बढ़ता है तो इससे कान का पर्दा फट सकता है, जिससे नाजुक झिल्ली टूट जाती है। अचानक आप उस कान से सुन नहीं सकते क्योंकि वह कान दर्द से बजने लगता है। अब कान का पर्दा अंततः ठीक हो जाएगा, लेकिन इसे सामान्य होने में कुछ सप्ताह लगेंगे।